अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि आज मैंने चढ़ाई हुई है हांडी और उसमें डाला हुआ है प्याज और साथ रखी हुई मछली। तो फ्राई फिश तो सभी खाते रहते हैं, तो मैंने सोचा आज क्यों ना सालन बनाया जाए मछली का। तो मैंने यहाँ पर मछली अच्छे से धोकर आटे वाली पानी में प्लस विनेगर डालकर इसको मैंने सोक कर दिया ताकि इसकी स्मेल चली जाए। अब यहाँ पर ऑयल में मैं प्याज फ्राई कर रही थी। जब मैं ऑयल में प्याज फ्राई कर रही होती हूँ तो साथ ही मैं बीच में सॉल्ट डाल देती हूँ अकॉर्डिंग टू टेस्ट। इस तरह हमारा जो प्याज होता है वो जल्दी टेंडर हो जाता है और जल्दी गल जाता है। आपको पता है जो शोरबे वाली हंडिया होती है उसमें हमें बारीक प्याज डालना चाहिए ताकि वो ऊपर तैरे ना। और यहाँ पर मैंने लहसुन अदरक डाल दिया था बीच में। और बाज़ लोग नहीं डालते फ़िश में, लेकिन मैं डालती हूँ। लहसुन अदरक जो है वो मस्ट होता है हंडिया में। और यहाँ पर मैं टमाटर डालकर इसको मैं भूनूंगी। अब यहाँ पर टमाटर काट रही हूँ, इसमें हम टमाटर डाल रहे हैं। मैंने अपनी फ़िश के अकॉर्डिंगली इसमें इंग्रेडिएंट्स डालें, आप अपने हिसाब से कम और ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर हम इस लाल लाल टमाटर को काट रहे हैं और यहाँ पर मैंने इसमें डाल दिया। और ये देखिए हमारा अच्छा सा मसाला जो है यहाँ पे भुन रहा है। अब यहाँ पर इसको हम अच्छे से कर रहे हैं मिक्स। और यहाँ पे बाकी मैंने साथ बेसिक से मसाले डाले हैं। यहाँ पे मैंने हल्दी डाली है, बीच में मैंने रेड चिली पाउडर डाला है। अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट डालें जितना भी आपको पसंद है। तो फ़िश तो थोड़ी तरह स्पाइसी ही अच्छी लगती है सालन वाली, इसलिए आप थोड़ा सा स्पाइसी रख लें तो मज़े का लगेगा। ये देखें जी हमारी धुआंधार हंडिया कैसा बीच में खूबसूरत मसाला जो है वो भुन हो रहा है। यहाँ पे थोड़ा सा मसाले में इसको सेटल करने के लिए थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ साथ साथ, ताकि जो है ना वो सही भुने। और यहाँ पर देखिए मैंने इसमें डाली थी 1 अदद बड़ी इलायची। इससे ये होता है कि जो स्मेल होती है ना फ़िश की वो भी इस सालन में से नहीं आती और इसकी अपना अच्छा अरोमा निकलता है। यहाँ पे मैंने फ़िश को पानी से निकाल लिया था और इसको मैंने चंगेर में रख लिया था ताकि ये थोड़ी सी ड्राई हो जाए। और यहाँ पर 1 बाय 1 हम इसमें डाल रहे हैं फ़िश के पीसेस। और ये देखिए जी हमने डाल दिया। इसको आपने बड़े हल्के हाथ से इसको हिलाना है ताकि हमारा फ़िश जो है ना वो टूट ना जाए। आहिस्ता आहिस्ता इसको हमने देखें ऐसे इसको हमने टॉस करना है बीच में। ये देखिए जी हल्के हाथ से। ये देखिए हमारा मसाले में अच्छे से कोट हो गई है फ़िश हमारी। और अब आपको हिलाना इस तरह है कि 2 आपने लेनी है साफ़ियाँ या जो भी आपके पास किचन टॉवल है, उससे आपने इसको ऐसे टॉस करें ताकि फ़िश टूटे ना। ये देखिए अच्छे से मसाले से मिक्स हो गई थी। ये देखिए अच्छे से मसाला हमारा थोड़ी देर आपने भूनना है, ज़्यादा भूनेंगे तो फ़िश जो है ना वो टूटने का खदशा होता है। यहाँ पर हमारी फ़िश जो है वो मसाले में अच्छे से भुन गई है। ये देखिए जी कितना अच्छा लग रहा है देखने में। और यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा आपको जो है ना वो चम्मच के साथ तो सही थी। थोड़ी सी जो मेरी हांडी है ना वो साइडों से लग रही थी, क्योंकि हंडिया बीच में ना आंच थोड़ी सी तेज़ थी, मुझसे तेज़ हो गई तो हंडिया हमारी लग रही थी, लेकिन बच बचाव हो गया हमारा। तो अब हमने क्या किया कि यहाँ पर मैंने जब मैं फ़िश हमारी अच्छे से भुन गई है, देखिए मसाला हमारा अच्छे से तैयार हो गया है। अब इसके बीच में मैंने डालना है गर्म पानी। एक साइड पर मैंने गर्म पानी चढ़ा कर रखा हुआ था, क्योंकि अगर आप फ़िश में ठंडा पानी डाल देंगे तो वो फ़िश आपका उबलने में बहुत टाइम लेगा और आपका जो है ना वो फ़िश टूट भी सकती है। यहाँ पर मैंने पानी पहले से उसमें गर्म किया हुआ था। ये देखिए जी अब पानी सारा चला गया। अभी जब हम इसको ढक देंगे और थोड़ी देर बाद ये देखिए जी आहा खुशबुएं, यार कितना अच्छा इसका सालन तैयार हुआ है। और यहाँ पर मैंने ग्रीन चिली ली थी, उसको कट करके यहाँ पे उबलते हुए सालन में मैंने इसको डाल दिया था। इसका भी बहुत अच्छा, आपको लास्ट पे डालें तो उसका ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। एक हरी मिर्च का ना खसूसी एक वो पार्टिकुलर टेस्ट होता है, वो लास्ट पे ना बहुत ही मज़े का लगता है। कि वो साथ हमारा जो ग्रेवी वाला सालन या शोरबे वाला सालन होता है ना उसके एंड पर डालने से उसका जो है ना वो फ्रेशनेस बाकी रहती है उसके टेस्ट की। यहाँ पे हमने इसको थोड़ी देर के लिए पकने देंगे और मज़ीद थोड़ी देर के लिए इसको हम अब यहाँ पर थोड़ी सी आँच हल्की करके इसको हम दम पे रखेंगे। तकरीबन 10 से 15 मिनट इसको रख दें आप। और देखिए जी बातें करते करते हो गया है हमारा सालन बहुत अच्छा ही तैयार। ये देखिए जी कैसे उबाले उठ रहे हैं हंडिया में। और माशाल्लाह माशाल्लाह से ये देखिए जी हमारी हंडिया हो गई है बिल्कुल तैयार। हमने इसको चूल्हे से उतार लिया और चूल्हे से उतारने के बाद अब हम इसकी जो करेंगे खूबसूरती में इजाफा, यानी कि इसकी हम करेंगे गार्निशिंग। वैसे मुझे पर्सनली ग्रीन चिली बहुत ज़्यादा पसंद है। ये देखिए कितना अच्छा हमारा सालन बन के तैयार हुआ है। इसको बहुत ज़्यादा चम्मच ना फेरें, क्योंकि इसकी बोटियाँ ऑलरेडी बहुत फर्जाइल होती हैं तो ये टूटने का खदशा होता है। इसलिए अब इसको बार बार चम्मच फेरने से बेहतर है एक ही दफ़ा जब डिश आउट करना है तो इसको आप तब बीच में चम्मच हिलाएं। ये मैंने ग्रीन चिली एज मैंने जैसा कि आपको पता है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है वो डाली है बीच में। और लास्ट में हमने इसमें डाल दिया हरा धनिया। हरिया हरा धनिया जो है वो हंडिया की जान होता है, लास्ट पे ज़रूर डाला करें, बहुत अच्छा लगता है, इसका अरोमा भी बहुत ही अच्छा उठता है। तो ये थी जी आज की हमारी फ़िश की सादा सी सिंपल सी घर की रेसिपी। तो यकीनन आपको भी अच्छी लगी होगी, तो आपने मस्ट ट्राई करना है और कमेंट्स में भी बताना कि आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं नई रेसिपी के साथ नई वीडियो में। और यार मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब भी तो कर दिया करो ना यार, ताकि मेरी भी जल्दी से सोने चांदी हीरे की प्लेटें आ जाएं। अल्लाह हाफिज़।